मौज़ूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आप दोस्तों को खांसी के मुताल्लिक़ एक वजीफ़ा बताएंगे जो शदीद खांसी होती है। बाज़ दफ़ा इलाज करके आप तंग आ चुके हैं, खांसी ख़त्म नहीं होती। उसके लिए आपने सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सफ़ेद कागज़ के ऊपर लिखना है और उसके बाद सूरत ज़ुख़रुफ़ मुकम्मल लिख कर ये पानी के अंदर डाल के इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस कलाम की बरकत से, अल्लाह के कुरान की बरकत से, अल्लाह की रहमत से खांसी का मुकम्मल ख़ात्मा होगा। इस बीमारी से अल्लाह ताला आपको छुटकारा अता फरमाएंगे। हस्बे तौफीक सदका कर दें तो और बेहतर होगा। ये वजीफ़ा खांसी के लिए है, आप ज़रूर इसको लिख कर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। जज़ाकल्लाह।